हेलो एवरीवन, वेलकम टू माय चैनल सोनिया क्राफ्ट 91। आज की इस वीडियो में मैं शेयर करने जा रही हूँ ये ब्यूटीफुल वॉल हैंगिंग। अगर मेरी वीडियो आपको अच्छी लगे तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल मत भूलिए, मेरी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले एक वाइट पेपर लेंगे जिसमें मैंने बर्ड के शेप को मैंने ड्रॉ कर लिया है। मैंने फ्री हैंड ड्रॉ किया है। आप चाहें तो किसी भी प्रिंट को कार्बन की हेल्प से डायरेक्ट कार्डबोर्ड पर ट्रेस कर सकते हैं। अब हम लेंगे एक केक बेस। मैंने केक बेस लिया है। आप कार्डबोर्ड ले सकते हैं या फिर MDF कटआउट ले सकते हैं। बेसिकली आपको एक थिक बेस लेना है। फिर हमने इस केक बेस के ऊपर एक ड्रॉ कर लिया और उसके बाद उसको कट कर लिया। उसके बाद मैंने इसके ऊपर वॉल पुट्टी लगाकर इसे ड्राई होने के लिए रख दिया था। इसके बाद मैंने जेसो का एक कोट अप्लाई किया था। मैंने जेसो एक ही साइड अप्लाई किया है। मुझे सिर्फ एक ही साइड अच्छे से स्मूथ करना था, तो इसलिए मैंने सिर्फ एक ही साइड लगाया है। मैंने होममेड जेसो लगाया था। आप चाहे तो कैमल का जेसो भी लगा सकते हैं। आपके पास जो भी जेसो हो आप वो लगा सकते हैं। अब हम करेंगे पेंट। तो पेंट करने के लिए मैंने ये मस्टर्ड येलो कलर लिया है। आप अपनी पसंद का कोई भी कलर ले सकते हैं। पेंट हमने कंप्लीट कर लिया है। इसी तरह मैंने सारी बर्ड्स को डिफरेंट कलर्स से पेंट कर दिया है। अब हम इसके ऊपर कोई भी डिज़ाइन ड्रॉ कर लेंगे। हमने कुछ इस तरह से पूरा डिज़ाइन बना लिया है। अब हम एक्रेलिक कलर लेंगे। फेविक्रिल का वाइट एक्रेलिक कलर लिया है और एक डिटेलिंग ब्रश लिया है। डिटेलिंग ब्रश मैंने लोकल स्टोर से लिया है। आप इसे ऑनलाइन भी परचेस कर सकते हैं। इसी तरह मैंने सारी बर्ड्स को डिज़ाइन कर लिया एक्रेलिक कलर से। अच्छे से ड्राई होने के बाद मैंने इसमें वार्निश का एक कोट अप्लाई कर दिया है। वार्निश लगाने से इसमें एक अच्छी सी शाइन भी आ जाती है और ये हमारा वाटरप्रूफ भी रहता है और हमारा प्रोजेक्ट सेफ भी रहता है। मेरे पास ये पुरानी बेल रखी हुई थी, तो मैंने सोचा इसको इसके साथ में हैंग कर दूंगी। तो मैंने इसको वाइट एक्रेलिक कलर से कलर कर दिया है। मेरे बर्ड्स के जो कलर है उसके साथ मैच करने के लिए मैंने इसे वाइट कलर से पेंट कर दिया है। मैंने इसे हैंग करने के लिए राखी ली है। अब इसको डेकोर करने के लिए थोड़ा सा और अच्छा बनाने के लिए मैंने इसमें थोड़ा सा पर्ल्स ऐड किए हैं। अब मैंने एक बड़ी पर्ल ली है और उसके दोनों साइड में मैंने फ्लावर्स लगा दिए हैं। जो मैंने फ्लावर्स लिए थे गोल्डन कलर के, और उसके बाद मैंने इसे मिठाई के डब्बे में हैंग करके रख दिया ताकि इसका शेप ऐसे कैसे रहे और इसका शेप बिगड़े ना। मैंने पहले से ही एक और स्टिक करके रख दिया था। ये कुछ इस तरह से दिख रहा है। अब हम इसमें थोड़ा और पर्ल्स ऐड करेंगे। मैंने पहले से ही एक डोरी बना के रखी है। मैं दूसरी भी इसी तरह से रेडी कर लूँगी। अब हमने जो बेल को पेंट किया था, मैंने उसके ऊपर और थोड़ा सा पर्ल्स ऐड कर दिए हैं बेल पे, और जो हमने डोरी तैयार की थी हम अब उसको बर्ड्स पे हैंग करेंगे। नीडल की हेल्प से हम इसमें एक होल बना लेंगे और उसके बाद उस थ्रेड को हम इस पर इंसर्ट कर देंगे। दिस इज़ फाइनल लुक। इट्स सो ब्यूटीफुल, सो प्रिटी एंड रियली नाइस शाइन। और ये बिल्कुल सिंपल डेकोर पीस है।
आप इसे रेगुलर भी कहीं हैंग कर सकते हैं, आप इसे गार्डन एरिया में भी हैंग कर सकते हैं, आप इसे डोर के साइड में भी हैंग कर सकते हैं। ये बहुत ब्यूटीफुल लगेगा। इसकी ग्लॉसी शाइन और इसकी जो डिज़ाइन है और इसका जो शेप है बर्ड का, इट्स रियली रियली अमेजिंग। आप सबको कैसा लगा प्लीज़ मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए। ऐसे ही और वीडियोस देखने के लिए प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। इफ़ यू लाइक माय वीडियो प्लीज़ शेयर माय वीडियो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। टिल देन टेक केयर, बाय बाय।